आज के ब्लॉग की शुरुआत करते हैं चर्च गेट रेलवे स्टेशन से और यहाँ से हम जाएंगे एलिफेंटा। ये है गेटवे ऑफ इंडिया। ये है होटल ताज। बैठेंगे फेरी में और पर पर्सन टिकट है 260 रुपये। आगे पता नहीं और बढ़ जाएगा। अगर आप ऊपर के डेक की सीट चाहते हो तो 10 रुपये आपको बोट के अंदर एक्स्ट्रा देने होंगे।
यहाँ से मैंने मिनी ट्रेन के लिए टिकट निकाल लिया है। यहाँ खड़ी अपनी मिनी टॉय ट्रेन कह लो, मिनी ट्रेन कह लो। बैठते हैं अभी इसी में। यहाँ पे शुरुआत में 10 रुपये एंट्री फ़ीस, बाद में केव देखने के लिए ओवर 40 रुपीज़।
मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, फिर से मिलेंगे और एक नए व्लॉग में।